माय गुरु, माय टीचर, माय मेंटर डॉक्टर रविंदर सिंह सर, ही इज अ ग्रेट टीचर ऑफ मटेरिया मेडिका एंड ही ऑलवेज टोल्ड मी, ही ऑलवेज आस्क्ड मी नॉट टू प्रिस्क्राइब रेमेडी बट फर्स्ट ट्राई टू रूल इट आउट. उन्होंने जो मुझे सिखाया आई हैव नो वर्ड्स टू से अबाउट हिम. छोड़ो वो बात, उसकी जरूरत भी नहीं है. आई एम ए स्टूडेंट ऑफ होम्योपैथी एंड आई डोंट नो एनीथिंग ऑफ द होम्योपैथी. ना मैं सिर्फ उतना जानता हूँ जितना मेरे गुरु ने मुझे बनाया. हूएवर आई एम, वट आई एम नथिंग इन होम्योपैथी, बट स्टिल इट इज बिकॉज ऑफ यू. टुडे वी आर गोइंग टू टेक मर्क्सोल. देयर आर टू टाइप ऑफ मर्क्सोल. वन मर्क्सोल इज अ टिपिकल टाइप ऑफ मर्क्सोल, विच आई वुड से टिपिकल टाइप ऑफ मर्क्सोल. एंड अनदर वन ऑफ अनदर टाइप्स अ ग्रुप ऑफ मर्क्सोल इंडिविजुअल्स इज अ विच इज कॉल्ड ए टिपिकल मर्क्सोल. टिपिकल मर्क्सोल, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टेक टिपिकल मर्क्सोल. सो द टिपिकल मर्क्सोल are the individuals, are the Marksol, which is explained well in our old classical literature. Na? Kya uske liye bola gaya hai? Marksol ke liye, jo typical Marksol hai uske liye? Ke they are, shuruaat karte hai, obstinate, headstrong, disobedience, defiance, anarchy, revolutionist, contrary, rebellious. So these are the terms which are associated with the typical or the classical Marksol picture. No? Morose, sulky, these are the terms which are associated with the classical Marksol. It may be simple disobedience in a Marksol child, when you ask him to do some favor to you, you ask the child to suppose beta pani lana, and he is just delaying the order. Suppose I ask you to do something, beta wo utha dena zara wahan pe book padi hai. Now you are just sitting here and I am waiting. But you are sitting and बेटा वो book अच्छा ला रहा है. You slowly slowly आप उठे, फिर book लेके आए, फिर मुझे दिया. तो आपने मुझे book तो दिया, but कैसे, in which way? You delay the disorder, you delay my order silently or unconsciously. You refused to follow my order by delaying to follow. So this is a problem with the Marksol individuals whenever they are under some authority. अभी बच्चे को बोलो कि वो बेटा पानी लेके आना, but that child वो बैठा है, नहीं लेके आ रहा है. तुमसे उसको कहा नहीं पानी लेके आओ, उठा भाग गया. Now you are waiting for the water. So these are the problem with the Mark, these are the common reactions of the Mark child or Mark individuals. Okay, when it is hard for them to follow the command. No? This is the chief problem with the Marksol. Why? I don't know why these individuals feels that they are being ordered every time. There is a rubric, consolation, aggravate, friendly advice. No? कि अभी आप उसको मित्रवत सलाह भी दीजिए, फ्रेंडली एडवाइस दीजिए कि बेटा ऐसा नहीं करना है, ये बड़ा नुकसानदायक है, आपके लिए प्रॉब्लम होगा. नहीं तो क्या, तुमसे क्या, मैं तो करूँगा. तो इवन वो रूब्रिक है रिबेल अगेंस्ट पुलटिस, रिबेल अगेंस्ट पुलटिस. के वो पुलटिस, व्हाट इज पुलटिस? इट इज गुड फॉर यू ना, इट इज फ्रेंडली फॉर यू ना, बट नो आई डोंट वॉन्ट दिस, ब्रिंग इट अवे फ्रॉम मी, कीप इट अवे फ्रॉम मी. इट कैन बी एज सिंपल एज जस्ट डिलेइंग द ऑर्डर, और इट मे बी
strong reaction like disobedient child, or it may be a defiance child. मुझे चाहे उसको चाहे जितना मारो लेकिन वो बात नहीं मानेगा, उसको चाहे जितना डांटो लेकिन वो बात नहीं मानेगा. डिफाइंस ओपनली डिसओबेइंग द अथॉरिटी. आई एम नॉट गोइंग टू होल्ड एनी अथॉरिटी ओवर मी. मैं अपने ऊपर कोई भी अथॉरिटी होल्ड करने नहीं जा रहा हूँ. सो इट कैन बी डिसओबीडियंस, इट कैन बी defiance, it can be rebel, it can be anarchy. What is anarchy? What is the difference between anarchy and rebellious? Repertory इन दोनों को differentiate नहीं करती, repertory में दोनों एक ही चीज़ें हैं. But anarchy rebel में क्या अंतर, anarchy and revolutionist. Anarchist revolutionist, there is one rubric, anarchist revolutionist, and only remedy is Marxism. He want to, anarchist is fighting against the authority, is fighting against the control, is fighting against the system. But revolutionist person want to change the system for the betterment of the society. This is the basic difference between anarchist and revolutionist. अंग्रेजों के लिए हमारे देश के क्रांतिकारी एनार्किस्ट थे, लेकिन हमारे लिए वो परिवर्तन लेना चाहते थे फॉर द बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी, तो वो क्या थे, रिवोल्यूशनिस्ट थे. जो नक्सलाइट्स होते हैं वो क्या है, एनार्किस्ट हैं, रिवोल्यूशनिस्ट हैं. दे मोस्ट ऑफ देम आर एनार्किस्ट, दे आर नॉट रिवोल्यूशनिस्ट. वो कोई बदलाव नहीं लाना चाहते, वो कोई क्रांति नहीं, एज फार एज आई एम माई नॉलेज इज कंसर्न. वो सिस्टम से लड़ रहे हैं, सिस्टम को बर्बाद करना चाहते हैं, सिस्टम को तबाह करना चाहते हैं, वो एनार्किस्ट हैं. और जो सिस्टम को बेटरमेंट के लिए परिवर्तित करना चाह रहे हैं वो रिवोल्यूशनिस्ट हैं. बट व्हाट इज द ट्रेजेडी विद द मार्क्स ऑल, ही इज जस्ट एनार्किस्ट एंड रिवोल्यूशनिस्ट. व्हेन बोथ थिंग्स कंबाइन इन द सेम इंडिविजुअल, ही मे बिकम सीएम. बड़ा आंदोलन आया देश के अंदर बदलाव के लिए, एक रिवोल्यूशन हुआ, लेकिन उस रिवोल्यूशन, तो ये वेरी करता है डिग्री टू डिग्री. इट इज द सेम इंडिविजुअल, दिस इज अ टिपिकल टाइप ऑफ जो किसी की कॉन्ट्रेरी है. आप बोलो कि मैं बेटा ये नहीं करना है, क्यों नहीं करना, मैं तो यही करूँगा, ऐसा क्यों नहीं करना. वाई ही इज फीलिंग एवरी टाइम दैट people are going to dictate over him. This is a tragedy with the Marxism. He has libertinism in himself. The Marxism has libertinism in itself, in his mind. And वो हमेशा उसके चारों तरफ कोई boundary खींचने की कोशिश तो नहीं कर रहा. So he becomes suspicious, mistrustful over people. He जल्दी लोगों पे विश्वास नहीं करता. कहीं लोग मेरे ऊपर डिक्टेट करने की कोशिश तो नहीं कर रहे. आप उसको फ्रेंडली एडवाइस भी दोगे तो उसको ये लगता है ओ तो हमको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो, आई विल किक यू बैक, जरा के बाहर करो. सो जब कभी भी उसको लगेगा कि आप उसके खिलाफ साजिश कर सकते हैं, या आप उसको ऊपर, वो आप फ्रेंडली एडवाइस भी उसको नहीं दे सकते. ही बिकम सो सीवियर समटाइम. सो दिस इज द मेन प्रॉब्लम विद द मार्क्सियन इंडिविजुअल, ना, कि दैट दे आर फीलिंग दैट दे आर बीइंग कंट्रोल्ड, और उन्होंने उस कंट्रोल से फाइट करना है. उन्होंने अपने ऊपर लगाए गए कंट्रोल से फाइट करना है, उन्होंने उस कंट्रोल से निकल के बाहर आना है, उन्होंने उस बाउंड्रीज को तोड़ना है. नहीं, कोई मेरे ऊपर डिक्टेट करने की कोशिश ना करे. इन टर्न दे बिकम डिक्टेटर, कि सब कुछ मेरे हिसाब से चलना चाहिए सोसाइटी में, लोगों के बीच में, मेरी मेरी मेरी, मेरी सराउंडिंग में, मेरे घर में, सब कुछ मेरे हिसाब से चलना चाहिए. अगर कोई मेरे हिसाब से नहीं चल रहा है, देन व्हाट कम्स इन द माइंड ऑफ द मार्क्सियन, और वन मोर रेमेडी, देयर इज द वेट्रम, सम अदर डे आई विल डिस्कस दिस एस्पेक्ट ऑफ द वेट्रम. बट मार्क्सियन के दिमाग में क्या आता है, कि लोग मेरे खिलाफ
विद्रोह कर रहे हैं, साजिश कर रहे हैं। अगर आप उसकी बात नहीं मान रहे हैं, आप उसकी उसके बिना पूछे कहीं चले गए, उसकी उसने कहा कि आप यहाँ मत जाना और आप चले गए, इन द इवन इन द फैमिली ही फील्स दैट, हाँ ही नहीं ही फील्स दैट यू आर ट्राइंग टू रिवोल्ट अगेंस्ट हिज, यू आर ट्राइंग टू इम्पोज योर ओपिनियन ओवर हिमसेल्फ। आप अपनी राय उसके ऊपर थोपना चाह रहे हैं, अपना ओपिनियन उसके ऊपर थोपना चाह रहे हैं, भले ऐसा हो या ना हो, बट वो उसकी रिएक्शन क्या आएगी, ही विल ट्राई टू वो रेत को और तेजी से मुट्ठी में पकड़ने की कोशिश करेगी, ही विल ट्राई टू डिक्टेट, ही विल ट्राई टू कंट्रोल एवरीथिंग इन हिज लाइफ। तो दोनों चीजें हैं, वो अपने ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं चाहता और सबको अपने कंट्रोल में रखना चाहता है। तो इट इज अ वर्स्ट थिंग फॉर एनी मार्शल इंडिविजुअल टू बी अंडर सुपरविजन और अंडर कंट्रोल ऑफ समथिंग इन एनी जॉब और एनी थिंग। सो दिस इज हार्ड टू, वो जो ये लोग जल्दी जल्दी जॉब छोड़ते रहते हैं, एक जॉब मुझे पसंद नहीं आया मैं छोड़ दिया, ये नहीं पसंद आया छोड़ दिया, ये नहीं पसंद आया छोड़ दिया, मुझे किसी का कंट्रोल पसंद नहीं अपने ऊपर। वो IAS बन जाएंगे तभी भी उनको मन में लगता रहेगा मैं लेता हूँ कंट्रोल में क्यों। एंड दिस थिंग, अब क्या है कि हमेशा तो वो रिवोल्ट कर नहीं सकते, लाइफ है, सोसाइटी है, दिस इज ऑल अबाउट द टिपिकल जो मार्क्सवेल है, जो क्लासिकल टेस्ट में लिखा हुआ मार्क्सवेल है। तो वो क्या करते हैं कि हमेशा वो इस तरह से रिवोल्ट नहीं कर सकते, घर भी चलाना है, समाज में भी रहना है, लोगों को भी देखना है, सब कुछ देखना है। एंड वन मोर थिंग, मार्क्सवेल इज एन एम्बिशियस कॉन्स्टिट्यूशन, उसने अपने एम्बिशन भी फुलफिल करने, तो हमेशा समाज में इस तरह से रिवेल नहीं कर सकते, रिवोल्ट नहीं कर सकते। तो उन्होंने घर के अंदर उन्होंने अपने गुस्से को हर जगह जाहिर नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने अपने एम्बिशन भी फुलफिल करने है समाज में। तो जब वो हर जगह अपने गुस्से को, अपनी नाराजगी को जाहिर नहीं कर सकते, हर जगह से रिवेल नहीं कर सकते, हर जगह से रिवोल्ट नहीं कर पाते, हर जगह डिक्टेट डोमिनेट नहीं कर पाते, वो चीज़ें उनके अगेंस्ट होती हैं, चीज़ें उनकी मर्जी के खिलाफ होती हैं, तो नाराजगी पैदा होती है, गुस्सा पैदा होता है। ये नाराजगी और गुस्सा उसके अंदर दो तीन चीज़ें पैदा करता है, मोरोसनेस, सल्कीनेस, डिसगस्ट, दीज काइंड ऑफ फीलिंग्स। वो उसका जो नाराजगी है, जो गुस्सा है, जो उसने अपने अंदर पाल रखा है, दीज थिंग्स विल डेवलप पैथोलॉजी इन द मार्क्सवेल इंडिविजुअल, these things will develop pathology in the Maxwell individual, different kind of, various kind of pathology which we will discuss later on. So suppose there is a common housewife, in Indian common housewife, अभी क्या है, अभी उसने पति भी अपनी मर्जी से काम करता है, सास की भी सुननी पड़ती है, सबका सुनना पड़ता है, तो she is under severe control in Indian families, typical Indian families, she is under control, or even in the nuclear family, नॉट इन ज्वाइंट फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली में हस्बैंड एंड वाइफ है, तभी भी हस्बैंड की अथॉरिटी उसको एक्सेप्ट करनी पड़ती है। सो दिस बिकम मोस्ट डिफिकल्ट सिचुएशन फॉर द मार्क्सवेल, बट वॉट सी कैन डू, एवरी टाइम सी कैन नॉट लेव द हस्बैंड और हैव द हाउस ऑफ द हस्बैंड एंड गो टू लिव, ना दिस इज नॉट इजी फॉर एवरी वुमेन टू ब्रेक अ रिलेशनशिप। सो इफ सी कैन नॉट ब्रेक द रिलेशन, देन वॉट विल हैपन, she becomes morose and sulky, वो मन के अंदर नाराजगी अपनी भर के रखी हुई है, आज मेरा सर दर्द कर रहा है, खाना खा लो सर दर्द की गोली खा लो, नहीं खानी मुझे गोली, वो नाराजगी उसकी बात, खाना खा लिया मुझे नहीं खाना खाना, नॉट लाइक कैमोमिला, कैमोमिला बिकम मोर स्नैपिस टाइप, बट दिस इज मोर सल्की टाइप, कैमोमिला का रिएक्शन भी थोड़ा डिफरेंट आता है, बट दिस इज मोरोसनेस, नॉट स्नैपिसनेस, हियर इज नॉट, उसने क्या कर रखा है अपने सारे नाराजगी को, एक ऑफिस में काम करने वाला इंसान, एक कॉलेज स्टूडेंट, कोई भी हो सकता है उस सिचुएशन में, कि जब वो अपने बैच में आपके स्टूडेंट्स के बीच में, सब स्टूडेंट, अभी किसी स्टूडेंट को उतना वैल्यू ना मिले, उतना कोई उसको कुछ बोल दे, कोई इसका डिवेल्यूएट कर दे, हाँ कोई इसके ऊपर कंट्रोल डोमिनेट करने की कोशिश करे, नहीं जाना मुझे कॉलेज ही नहीं जाना, आज से मैं कॉलेज ही नहीं जाऊँगा, बट दीज थिंग्स के साथ में वो उसके अंदर मोरोसनेस भी डेवलप होती है, अंदर अंदर मन के अंदर मोरोसनेस, नाराजगी, वो खुश नहीं है, ना जाके भी खुश नहीं है, क्योंकि उसको समाज में जो वैल्यू चाहिए थी, जो पोजिशन चाहिए थी,
जो उसकी एम्बिशियसनेस थी वो फुलफिल नहीं हो रही है, लेकिन फिर भी वो अपनी लिबर्टी के साथ में रह रहा है, ये सुकून देता है। लेकिन जब कभी भी कोई फोर्स लगाने की कोशिश करता है, एक टिमिडिटी की वजह से एक लिमिट तक वो बर्दाश्त करता रहता है। समटाइम मार्क इज अ टिमिड कॉन्स्टिट्यूशन, नॉट एवरी टाइम रिवोल्टिंग, नो नॉट एट ऑल, वेरी रेयरली मार्क विल रिवेल कि मैं लिबर्टेरियनिज्म में जाऊंगा, अपनी मर्जी से काम करूंगा। वो समटाइम दैट हैपेंस, नहीं छिपकली ही खाऊंगा, एंड नॉट एवरी टाइम दैट हैपेंस। मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होता है कि वो समाज में रह रहा है और समाज में रहते हुए उसने इस तरह की परिस्थितियों में, सपोज ही इज गोइंग इनटू द ऑफिस, और ऑफिस में जाके वो उसने सुनना है, अपने सुपीरियर का भी सुनना है, अपने जो अधिकारी उनका भी सुनना है, कभी कभी प्यून आया बड़े बाबू का, बड़े साहब का, और प्यून उसको बोल के गया कि साहब ने बुलाया है, आ रहा हूँ, बट इज नॉट गोइंग, प्यून मुझे ऑर्डर दे के गया। यू आर अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट, दीज आर लिटिल एग्जाम्पल्स ना, टू मेक यू अंडरस्टैंड, जस्ट ओनली टू मेक यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स, हाउ दिस इज हैपनिंग इन अ पर्सन एंड वाई दिस इज हैपनिंग इन द पर्सन। आसान है ना पहचानना, किसी भी मर्सल को पहचानना आसान है ना, क्या मुश्किल है? हम तो आराम से रिएक्शन से पहचान जाते हैं ना, बोलने के तरीके से पहचान सकते हैं आप, बट कंफर्म करेंगे प्रिस्क्रिप्शन को, पैथोलॉजी जनरलिटीज को मैच कराएंगे ना। ऐसा नहीं कि ये कल से सबको मर्सल देना शुरू कर दो, जो भी जरा सा नाराज दिखे उसको मर्सल दे दो, ऐसा नहीं करना। सो मोरोसनेस इन द हाउस वाइफ्स, मोरोसनेस इन द सल्कीनेस इन द हाउस वाइफ, मोरोसनेस इन द in the some employee, some these kind of things, and these things, this disgust, the feeling of disgust, the feeling of moroseness is responsible for the development of the pathology in these individuals. Few point I may be missing, but this is a short description of the typical classical Marxism, which starts from the delaying the order, disobedience and defiance openly, I will not follow the order, rebel against even friendly advice, moroseness, sulkiness. If you understand this phenomena in the Marx world, you will. Let us now talk about atypical Marx world, which is nowadays becoming more common, and is important, very important to understand, na? Because this is not a typical type of Marxism, जहाँ पे आपको सारी reactions, सारा कुछ देखने के लिए आसानी से समझ में आ जा रहा है कि easy to spot, typical Marxism is easy to spot, but atypical Marxism is really very difficult to Marxism, to spot. Because it is confusing with few remedies. Once it is clear in your mind, it will not be confusing, but initially for the beginners it may be confusing. To avoid such confusion for the mind of practitioners, I created small groups of the remedies. Suppose along with Marxol, atypical Marxol, I put few remedies in that group. And these remedies are Naxvomica, Platina, Marxol, Lycopodium, Lachesis, and Veratrum. So this become a group now. Not every time, but sometime these remedies are creating, if the generals are not very prominent, if the pathologies are not prominent, of silent pathologies, and we are seeing the patient, other symptoms are not responding, and we have to basically prescribe on the basis of the basic disposition of the state of mind and disposition of the patient. So if generals are clear, then it is easy to differentiate pathologies ke sare, it is easy to differentiate. But sometime if still it is keep causing confusion, hota kya hai कि वैन यू प्रिस्क्राइब वन रेमडी इट इज़ नॉट एक्टिंग, यू आर प्रिस्क्राइबिंग अनदर रेमडी इट इज़ नॉट एक्टिंग, यू आर प्रिस्क्राइबिंग थर्ड रेमडी,
This is not right practice. You should be sure, you should be more and more sure before the prescription that your remedy is right, correct. Why there is a confusion? Because the picture of the remedy, medicine is not clear in the patient. To avoid this confusion, I created small groups of the remedies. Suppose a patient is coming to you which is बाहर से आपको देखने में पल्सिटला जैसी अपियरेंस है, पल्सिटला जैसी कुछ जनरलिटीज है, बट टोटलिटी इज नॉट मैचिंग टू द पल्सिटला, पैथोलॉजी इज नॉट मैचिंग टू द पल्सिटला, जनरलिटीज आर नॉट मैचिंग टू द पल्सिटला, डोंट गिव सिंपली पल्सिटला. इट कैन बी अदर रेमडीज इन द ग्रुप, इट कैन बी साइक्लामिन, इट कैन बी कार्सिनोसिन, इट कैन बी स्टेफिसगरिया, इट कैन बी थूजा, सो दैट इज द ग्रुप. But today, we will talk these groups later on. But today, I will talk about this atypical Merck-Sol, which is sometimes difficult to spot, is sometimes creating confusion in the mind of the prescriber with few remedies like Nuxvomica, like Platina, like Lycopodium, like Lachesis, like Veratrum. If the generalities are not clear and pathology is not so sure. If you are not sure for the remedy, try why I created this, because it is not needed to create such a group. It is really not needed to create such a group for the practitioners, because they know how to differentiate among the remedies. So it is not needed, it is useless. These groups are useless. But for the beginners, only for the beginners and for the students, who are not so sure about how to differentiate the remedies, और वो गलतियाँ करते हैं, मैंने देखा है वो गलतियाँ करते हैं. Sometime patient came with अपने ambition को fulfill करने के लिए, वो power को achieve करने के लिए, अपने आप को express करने के लिए कि I am a rich person, he may go into the squandering, then it may get confused with the veratrum or Nuxvomica, his ambitiousness, his own detachment with haughtiness and egotism. No, मैं किसी का नहीं सुनना, मैंने अपने दायरे में रहना, मैं किसी का नहीं सुनना. एक तरफ वो Merck-Sol जो क्लासिकल लिटरेचर में है वो एक इम्पल्सिव है, वो इम्पल्सिव Merck-Sol है, वो इम्पल्स में जाके रिबेल कर देता है. बट दिस Merck-Sol who created control over himself. No other one is trying to control him, but he can. It is a bit difficult to understand this. This Merck-Sol के इसने लोगों के control से बचने के लिए अपने आप को detach कर लिया है. अब वो अपने दायरे में है, अपने egotism के साथ में, अपने squandering के साथ में, अपने vanity के साथ में, अपने show off के साथ में. वो Merck-Sol जो impulsive नहीं है, ये Merck-Sol इंपल्सिव नहीं है, ये Merck-Sol सोचता है, प्लान करता है. डिसीटफुल में भी Merck-Sol पड़ा हुआ है ना, तो इट कैन बी डिसीटफुल वर्कोहोलिक, बट अपने क्षेत्र में. अब वो वर्कोहोलिक, एम्बिशियस, स्क्वैंडरिंग, शो ऑफ, Nuxvomica, स्क्वैंडरिंग, वेरेट्रम, एंड समटाइम इट गेट कंफ्यूज्ड विद द प्लेटिना आल्सो because of his detachment and haughtiness, increased sense of self and detachment, sometimes it resembles with the one patient came to me, मुझे बिल्कुल बड़ी कार से आया वो, and मुझे बिल्कुल ठंडी नहीं लगती. I get confused, the person should be like this. And after that confusion, he is just rebelling against the weather. So weather से भी rebel कर रहा कि मुझे ठंडी नहीं लगती, मुझे मैंने सर्दियों में गर्म कपड़े नहीं पहने, मुझे सर्दियों में भी गर्म कपड़े नहीं पहने. I am rebelling, I am contrary to the weather also. So these kind of Merck-Sol is creating confusion in the mind of
prescribers with the lekesis, his cunningness, his that planning, non-impulsive planning, avarice. Sometimes this muscle is also avarice, money-minded, because he want to achieve his एम्बिशन. उसने अपना बड़ा घर बनाना है, गाड़ी लेना है, जमीन लेना है, पैसा लेना है, सिक्योरिटी फ्यूचर के लिए चाहिए. सो दिस इज अ टिमिड टिमिड एम्बिशियस प्लानर डिसीटफुल कनिंग मैनिपुलेटिव मार्क्स. यू मे गेट कन्फ्यूज, यू मे गेट कन्फ्यूज विद द लाइकोपोडियम एंड लेकेसिस ऑल्सो. सो यू हैव टू फाइंड आउट अब how to come out of this, क्या बोलते हैं वो, चक्रव्यूह. How to come out of all these things? Again, you need to understand the core of the person, the sura. What Dr. Hahnemann always and always asks to consider is the sura. What is the sura? Sura is the core. What he is doing is the reactions, is the reflections of the desires of the sura. What he is doing, why he is doing, why he is doing, वहाँ बड़ी गाड़ी में आना, क्यों आना बड़ी गाड़ी में, जिससे कि लोग मेरे से पहले से इम्प्रेस हो जाएं और मुझे मेरे चारों तरफ बाउंड्री लगाने की कोशिश ना करें. मैंने पैसा एम्बिशियस है, मैंने सारे अपने एम्बिशन अचीव करने हैं. क्यों अचीव करने हैं अपने एम्बिशन, जिससे कि मैं क्या कर सकूं, मैं लोगों के प्रेशर से बाहर आ सको, लोगों के प्रेशर से बाहर आ सको, मेरे ऊपर कोई प्रेशर ना हो. सो ही में वो जरूरत पड़ने पे गुस्सा भी कर सकता है, जरूरत पड़ने पे शांत भी हो सकता है. इतना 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 इंटेलिजेंट, मार्सोल इज वेरी इंटेलिजेंट फैमिली. हाँ, सब अब डिफरेंट ऑथर्स गिव डिफरेंट पिक्चर्स ऑफ द मार्सोल. छोड़ो, जो राइटर्स ने लिखा है वो सही लिखा है, उन्होंने अपने एक्सपीरियंस से लिखा है, सही लिखा है. बट दिस इज द मार्क्सोल विच आई वॉन्ट टू गिव यू. ट्राई टू ओवरकम द कन्फ्यूजन विच इज क्रिएटेड बाई दिस रेमडी दिस पर्सन समटाइम. ट्राई टू अंडरस्टैंड द सोरा ऑफ द पर्सन, वाई दे आर डूइंग सो, देयर मस्ट बी सम रीजन. ऐसा नहीं करना है कि वो एम्बिशियस है तो किस चीज के लिए एम्बिशियस है, एम्बिशियस फॉर व्हाट, व्हाई ही इज एम्बिशियस, क्या करना चाहता है, क्यों करना चाहता है, क्यों एम्बिशियस है. स्क्वैंडरिंग है, व्हाई देयर इज स्क्वैंडरिंग, वो क्या दिखाना चाहता है. वैनिटी है, व्हाई देयर इज वैनिटी. सो दीज रिएक्शंस आर साइकोटिक रिएक्शंस. यू हैव टू गो डीप इन टू द पेशेंट, इन द कोर ऑफ द पेशेंट, इन टू द सोरा ऑफ द पेशेंट. वंस यू पेनिट्रेट डीप इन टू द सोरा ऑफ द पर्सन, you will find the reason why these person are reacting in that way. So there are two type of Marksol and